द्रौपदी चीरहरण पर एक कविता। राज सिंहासन पर बैठा था जनमांद धृतराष्ट्र। कुटिल नीति कुचक्र व्यवस्था से चल रहा था कौरव राष्ट्र। कुटिल षड्यंत्र के बल पर कौरव ने जुआ का खेल रचाया। सरल हृदय धर्मांध युधिष्ठिर छल का भेद समझ नहीं पाया। माना युधिष्ठिर धर्मज्ञ था, सतपथ से न विचलित होता था। विपत्ति काल के आने पर विपरीत बुद्धि का होना था। धर्मज्ञ होकर युधिष्ठिर ने कलुषित खेल पे दाव लगाया। हार गए सारे धन वैभव, हार गए चारों भ्राता। खुद को हार युधिष्ठिर ने द्रौपदी पर दाव लगाया। पांचाली को हार युधिष्ठिर धर्मराज क्यों कहलाया। सभा मध्य दुर्योधन गर्जा, सर्वस्व हार सभी मेरे हो दास। पांचाली को केस पकड़कर घसीट लाओ भरी सभा में आज। आदेश पाकर दुशासन ने तनिक देर न लगाया। अपमानित कर द्रौपदी को घसीट सभा बीच ले आया। नजर पड़ी जब भीष्म पितामह पर दारुण विपन्न द्रौपदी की। बोली है पितामह देखो जरा, यह हालत अपने कुलवधू की। नीति निपुण हो शूरवीर हो, मर्यादा के हो तुम ज्ञानी। लाज बचाओ कुलवधू की, दंडित करो दुर्योधन अभिमानी। उत्तर में एक स्वर भी बोल न पाए तात। अश्रुपूरित नजरों से शीश झुकाए साथ। बोली द्रौपदी अपने ही कुल की पुत्र वधू की। बचा न सके तुम लाज, कैसे बचा सकोगे तुम कौरव कुल का ताज। सुना है तुम कुशल योद्धा हो, कर्तव्य दिखलाते रण में। तुम्हें देख ऐसा लगता है कायर बन बैठे क्षण भर में। जिस पर दायित्व है लाज बचाने के कुल की। मौन साध तुम बैठे हो, कैसे आशा करूं कुशल की। आशाहीन हो द्रौपदी ने निहारा द्रोण की ओर। हे गुरुवर तुम ही बताओ, रिश्ता में मैं हूँ तुम्हारा कौन। मित्र पुत्री होने से मैं हूँ तुम्हारी बेटी। तुम ही बताओ तुम पर मेरा क्या है अधिकार। बेटी की लाज बचा नहीं पाए, तुम्हें लाखों बार धिक्कार। हे कृपाचार्य तुम तो अब अपना मुंह खोलो। धर्म का ज्ञान बांटते रहे हो, जब दूसरे की थी बारी। धर्म शासक बन बैठा तुम पर, तुम भी कर रहे बचने की तैयारी। जीवन भर करते रहे स्वर्ग नरक की बात। सत बोलने की बारी आई, सूंघ गया क्यों सांप। क्या वाणी में नहीं बचा है ब्राह्मणत्व का ताप। सत्य धर्म की अग्नि सी है, झूठ फूस और घास। ब्राह्मण होकर भी तुम दोगे दुष्ट अधर्मी का साथ। ब्रह्म लक्ष्य हो जिसका वह होता है ब्राह्मण। सतपथ पर अविचलित हो, चलता रहता आजीवन। तुम सत्य के एक झोंका से उखड़ गए हो जड़ से। कैसे कहे गुरुवर आचार्य, क्या यह पद पाए हो छल से। सत्य न्याय धर्म कर्तव्य का पक्षधर सिर्फ एक विदुर थे। अनेकों बार प्रश्न उठाए बिना भयभीत हुए सदन में। बल का दर्प बिना जीवन में, नीति का क्या महत्व है। बल बिना नीति की बातें कहना सिर्फ व्यर्थ है। राजदंड धारण कर राजन बन बैठे हो ईश्वर के प्रतिनिधि। ईश्वर का दंड तुम पर भी लागू है, क्यों खेल रहे हो राजनीति। देना हो तो दे दो न्याय, लाज बचाओ मेरी भी। वरना सभी सभासद के जैसे मौन साध लो तुम भी। अग्निपुत्री दहक उठी बनकर विकराल ज्वाला। मुनि पांडवों की ओर
द्रौपदी ने प्रश्न पर प्रश्न कर डाला। चारों भाई को हार युधिष्ठिर, स्वयं भी बन बैठे हो दास, फिर पत्नी को दाव लगाने का क्या दास को है अधिकार। पत्नी कोई संपत्ति नहीं है जो जुआ में दाव लगाया जाए। धर्मराज के प्रतीक हो तुम, इतनी सी बात समझ नहीं पाए। एक नहीं पति पांच है मेरे, क्या पांचों की थी सहमति। कैसे दाव लगाया मुझ पर, क्या पांचों की थी अनुमति। विकट समय में ही होती है अपनों की पहचान। प्राण प्रिय कहते थे मुझको, समझा संपत्ति समान। अगर संपत्ति पत्नी है, मैं हारी गई पति के साथ। अलग से दाव लगाया कैसे, ये मेरे साथ कैसा आघात। उचित अगर है हारी हुई संपत्ति पर फिर से दाव लगाना। युधिष्ठिर द्वारा हारी हुई संपत्ति को हे राजन तुमको होगा लौटाना। सभी मौन थे, सभी स्तब्ध थे, उत्तर नहीं था किसी के पास। सहसा कर्ण बोल उठा, द्रौपदी कैसा मान कैसा सम्मान। वेश्या हो तुम, पांच पति है तेरे पास। जुआ में जीती हुई दासी हो, निर्वस्त्र करे फिर भी नहीं लगेगा पाप। उकसाया कर्ण दुर्योधन को, उत्तेजना में दुर्योधन बोल उठा। नग्न करो दुशासन द्रौपदी को, लाकर मेरे जंघा पर बैठा। बड़ी सभा में सिर्फ एक विकर्ण था, न्याय प्रिय और महावीर। न्याय दो द्रौपदी को, नहीं तो परिणाम होगा अति गंभीर। कौरव कुल का नाश निश्चित है, कलंकित सारे भरतवंशी होगा। नारी अपमान का पाप सभी को, जन्मों जन्मों तक ढोना होगा। बोला विकर्ण महाअधम का, नहीं बनूंगा सहभागी। सभा छोड़ बाहर जा बैठा, सभासद का उसने पद त्यागी। दुशासन तो दुशासन ठहरा, नहीं करता था किसी का आदर। अग्रज का आदेश मानकर लगा खींचने द्रौपदी का वस्त्र। अपने हाथों से भीच वसन, लाज बचाने का किया प्रयत्न। नर पिशाच दुशासन के आगे, सफल हुआ नहीं द्रौपदी का यत्न। नर से याचना कर चुकी, न मिला उसे कोई अभयदान। सारी आशाएं केंद्रित की, अब लाज बचाए नारायण। माधव की याद आते ही द्रौपदी कर उठी आर्तनाद। हे गोविंद मेरी लाज रखो, मुझे पहले तेरी आई न याद। रो रो कर बोली द्रौपदी, मेरा जीवन समर्पित है तुम्ही पर। तुम ही एक सहारा हो मेरे, हे कृष्ण दया करो कृष्णा पर। कृष्णा के करुण पुकार सुन, नहीं देर लगाए गिरधारी। दुशासन खींचता रहा वसन, रह चीर बढ़ाते मुरारी। दुशासन का हुआ बल छीन, मूर्छित होकर गिरा दुर्दांत। निर्वस्त्र द्रौपदी को कर न सका, सारी का मिला नहीं कोई अंत। जब कृष्ण चरणों की भक्ति हो, मन में प्रबल हो आस्था। चाहे दुष्ट कितना भी शक्तिशाली हो, नहीं कर सकता है बाल बांका। धन्यवाद।